हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि व्हाट्सएप पर आप कोई भी स्टेटस प्ले करते हैं तो वहाँ पर आपको वॉइस नहीं आ रही है। जैसे ही फ्रेंड्स आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करते हैं और यहाँ पर आप स्टेटस बार के अंदर आते हैं और कोई भी स्टेटस को आप क्लिक करते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर है आपको वॉइस नहीं आती है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको यहाँ पर शो हो रही है। सो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, इसके लिए अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी होगी। अब आपको यहाँ पर सर्च बार के अंदर व्हाट्सएप सर्च कर लेना है। जैसे ही आप व्हाट्सअप सर्च कर लेते हैं, यहाँ पर फ्रेंड्स अपडेट बताता है व्हाट्सअप, तो आपको यहाँ पर व्हाट्सअप को है अपडेट कर लेना होगा। अपडेट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, प्ले स्टोर के यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब आपको सेकंड स्टेप क्या फॉलो करनी होगी, अपने मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा या एप्लीकेशन के नेम से मिलेगा या फिर ऐप मैनेजर के नेम से मिल सकता है, आपको उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको कई सारे ऐप्स है, जो भी आपके मोबाइल में ऐप्स है वो सब यहाँ पर आपको शो होने लगेंगे। सो उनमें से आपको जो व्हाट्सएप एप्लीकेशन है इस पर क्लिक करना होगा। अब फ्रेंड्स यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैशे का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ से फ्रेंड्स अब आपको क्लियर कैशे का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आपको क्लियर कैशे कर लेना है। क्लियर डेटा नहीं करना है फ्रेंड्स, आपको ओनली क्लियर कैश कर लेना है। क्लियर कैच करने के बाद है फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर व्हाट्सएप एप्लीकेशन ओपन करके देख लेना है कि आपको स्टेटस पर है जो शो होते हैं या नहीं, वॉइस है जो आ रही है या नहीं। अगर आपको फिर भी वॉइस नहीं आती है तो फ्रेंड्स इसके लिए आप कैसे पता लगा सकते हैं कि ये प्रॉब्लम ओनली आपके मोबाइल में शो हो रही है या फिर और कोई अदर पर्सन के मोबाइल में भी आपको देखने के लिए मिल रही है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के अंदर क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन करना है। सर्च बार में आपको सर्च करना है डाउन डिटेक्टर व्हाट्सअप। इतना सर्च कर लेने के बाद आपको फर्स्ट लिंक शो होती है व्हाट्सअप स्टेटस लाइव प्रॉब्लम एंड आउटेज ओवरव्यू। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। अब आपके सामने इस टैब का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोस्ट रिपोर्टेड प्रॉब्लम्स के अंदर है 3 प्रॉब्लम शो हो रही है। 49% लोगों को वॉइस की प्रॉब्लम हो रही है, 33% ऐप से रिलेटेड एंड 19% सर्वर कनेक्शन से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पर 49% लोगों को वॉइस की प्रॉब्लम शो हो रही है, यानी कि ये ओनली आपके ही मोबाइल में नहीं हो रही है, कई लोगों के मोबाइल में आपको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। तो आपको यहाँ से फ्रेंड्स 1 या 2 डेज़ का 24 आवर्स का वेट कर लेना है, ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।